अरे भैया मेरा स्कूटी में पेट्रोल खत्म हो गया, थोड़ा सा अपना बाइक दीजिए ना, बगल से पेट्रोल लाएंगे। अरे भैया आपका बाइक लेके भाग नहीं जाएंगे, अगर विश्वास नहीं है तो रखिए मेरा आईफोन। अरे अरे कोई बात नहीं, इंसान इंसान का मदद नहीं करेगा तो कौन करेगा। ये लो बाइक, चलेगा पेट्रोल। मिल गया पेट्रोल। हाँ भाई, थैंक यू भाई। अरे कोई बात नहीं, इंसान इंसान का मदद नहीं करेगा तो कौन करेगा। चलो जाओ। समझ रहे हो, समझ रहे हो, समझ रहे हो ना।